दामी गाड़ी रे चोरा चालाण बलांगीर पुलिस को बड़ सफलता बेआईन कफ सिरप चालाण बेले 18 बेपारी को गिरफ करिछि पुलिस जबत होइछि 1700 अधिक बोतल बेआईन भाव में कफ सिरप चालाण होतिबा खबर पाई अचानक चढ़ाऊ करथिला पुलिस बलांगीर सहर सुदपड़ारे पुलिस चढ़ाऊ करथिबा बेले 18 जन बेपारी को गिरफ करा जायछि यासह सेमानक निकटरू दामी बाइक और कार मध्य जबत होइछि किपरि ओ केबेठारू एही निशा बेपार चलिथिला से नै तदंत जारी रखिछि पुलिस। ठारू जो इनफॉरमेशन गैदर कलु तो ता इनफॉरमेशन बेसिस रे हमें गत किछि सप्ताह भीतर हमर साइबर सेल टीम तथा हमर टाउन आईआईसी कुइंतला आईआईसी सदर एसडीपीओन का नेतृत्व रे गोटे हमें टीम ट्रैक करिथिलो से टीम रे जते इनफॉरमेशन बाहरला कि एटा गोटे कटक रे सप्लायर ये मानन को सप्लाई करूछु तो हमें ताको फॉलो करिथिलो से फॉलो भीतर एटा ऑलमोस्ट 1719 बोतल्स कप सिरप तत्सहित दीटा बड़ा गाड़ी 2 व्हीलर्स और टोटल 18 लोक आम एप्रिहेंड करूँ से 18 भितर दीटा सप्लायर अच्छा से दीटा सप्लायर को भी एप्रिहेंड कराई तत्सहित जो बाकी तांकर सोर्स रपर्यंत भी आमर इन्वेस्टिगेशन चली सप्लाई बेंगल पटे जो आसूँ से कंपनी भी ना आसरटेन हो सारी तो ये भितर आमर एसडीपीओ तथा टीम बहुत भल काम कर।